यार चंपा एक मौका दे दो प्लीज भागने का मुझे। चल मैं तुझे एक मौका देती हूँ, अब जल्दी यहाँ से भाग। साले भागने में कितना तेज है साला, आज तो इसकी। अबे यार ये कहाँ फंस गया। यार भगवान भी चाहता है मैं बच जाऊं यार, अब तो भागना ही पड़ेगा इस चुड़ैल की बच्ची से। साले कब तक बच के भागेगा, मैं भी देखती हूँ आज। अबे यार ये कहाँ चला गया, नजर नहीं आ रहा। ये तो फिशिंग रॉड है, लेकिन यहाँ पे तो कोई नहीं था। पार्ट 2 जल्द आएगा दोस्तों, उसका वेट करो।